हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। सुबह के बज चुके हैं 7 और आज जाना है हमें डॉक्टर के पास मम्मी को लेके। शी इज हैविंग सम स्टिफनेस इन हर बैक एंड शोल्डर, तो उनको अभी फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर के पास में लेके जाने वाला हूँ। मैं कल जाके आया था तो उन्होंने एक एक्सरे लिख के दिया था। अभी एक्सरे करा के उनके पास जाना है। 12 बजे की हमारी अपॉइंटमेंट है, तो अभी उस आधे घंटे में मैं निकल जाऊंगा और वहां जाके एक्सरे कराने के बाद हम डॉक्टर के पास जाके वहां एक थेरेपी है, कायरोपैथी। एक सेकेंड होल्ड करो। कायरोप्रैक्टिक हाँ, यही वाली थेरेपी, कायरोप्रैक्टिक। हाँ, तो यही थेरेपी हम कराने के लिए वहां जाने वाले हैं, कायरोप्रैक्टिक। चलो, मैं हो चुका हूँ रेडी, मम्मी भी आ गए हैं। अब हम निकलने वाले हैं एक्सरे कराने के लिए, उसके बाद हम मिलेंगे डॉक्टर को। ओके, तो चलो अभी लोकेशन पे पहुंच चुके हैं, वहां जाके हमें एक्सरे करवाना है, तो अभी मैं जा रहा हूँ। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे क्राउड है, तो हमें कम से कम 10-15 मिनट के लिए वेटिंग के लिए यहाँ बोला हुआ है। अगर आपको ये समझ नहीं आ रहा क्या लिखा तो मैं बताता हूँ। इतने लिंक टेस्ट नहीं किया है, दैट मीन्स वो नीचे लिखा है। ओके, तो रिपोर्ट अभी आ चुकी है हम, और अभी हम निकलने वाले हैं डॉक्टर के पास। आओ। कैसे? हेलो डॉक्टर। तो ये है हमारे डॉक्टर सनी बजाज, और ये मम्मा का ट्रीटमेंट करने वाले हैं। आवाज देखो, सही रिकॉर्ड होगी ना? मैं चलो मामा। रिलैक्स, स्लूज स्टार्ट द बॉडी एकदम। इस पेन है मैम, देखो साइड। कितने सब्सक्राइबर? अभी तो शुरू है, 200 अभी तो। चलो बहुत है स्टार्टिंग। डॉक्टर, इसका बेनिफिट जो अभी नीडलिंग कर रहे हैं? सर, ये ड्राई नीडलिंग बेसिकली मसल सोरनेस, मसल स्पाज्म रिड्यूस करने के लिए हेल्प करती है। ओके। बेसिकली इट इज यूज्ड टू हेल्प रिडक्शन इन मसल पेन्स, वी कैन से मसल स्ट्रेन, मसल स्ट्रेस। इंस्टेंटली उसी टाइम में पेन काफ़ी कम हो जाती है। ओके। ओके, तो मम्मी की वही थेरेपी हो गई है जो मुझसे बोला नहीं जाता, कायरोथेरेपी, कायरोपैथिक, वही वट एवर। तो आप लोगों को मैंने बता दिया था पहले, वो थेरेपी हो चुकी है। अब हम हो चुके हैं फ्री। डॉक्टर ने बहुत अच्छा ट्रीटमेंट किया, और अगर आपको लगता है कि कुछ स्टिफनेस आपके बैक में है या शोल्डर में है, आप घर पे बैठे वेट मत करो, यहाँ डॉक्टर के पास विजिट करो, सनी बजाज इन पटियाला, तो वो आपका इमीडिएटली ट्रीटमेंट कर देंगे। चलो, ये अभी आ चुके हैं हम घर। आई एम वेरी एग्जॉस्टेड क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी थी। अभी आज का वीडियो मैं यहाँ पे ख़त्म कर रहा हूँ। अभी मैं जा रहा हूँ सोने, उसके बाद एडिटिंग करूँगा उठ के, और फिर मैं वीडियो अपलोड करूँगा। और तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, एंड प्लीज़ डू सब्सक्राइब, लाइक एंड कॉमेंट्स। बाय गाइज। बाय गाइज।